इन पक्षियों की आवाज सुन के लोगों की पैंट गीली हो जाती है। मजाक से हटके अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो ये बिच्छू आपको रात में आकर काट लेगा। नंबर 3, बिहा बर्ड। इसकी आवाज को स्लो मोशन में सुनने पर ऐसा लगेगा जैसे एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज हो। नंबर 2, कैसोबेरी। अगर आपने अकेले में इसकी आवाज सुन ली तो आपकी पैंट गीली भी हो सकती है। नंबर 1, लून। अगर आपको रात में ऐसी आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि ये आवाज किसी भूत की नहीं बल्कि लून की है।